पलक, वेलकम ऑन माय चैनल लक विद पलक। आज अपन देखेंगे हार्ट टॉपिक का पार्ट नंबर 6। इसमें अपन देखते हैं कि हार्ट साउंड होता क्या। हार्ट साउंड आर पार्ट ऑफ कार्डियक साइकिल। जो हार्ट साउंड है ये किसका पार्ट है? कार्डियक साइकिल का पार्ट है। फिर है वॉल्स के बंद होने की वजह से बनते हैं। जो ये वॉल्स है ये बंद हो जाते हैं, उसकी वजह से बनते हैं। ठीक है। फिर आता है कि S1 एवी वॉल्स बंद होने से स्टार्ट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। ये एवी वॉल जो है वो बंद हो जाते हैं और ये किसमें स्टार्ट हो जाते हैं? वेंट्रिकुलर सिस्टोल में ये स्टार्ट हो जाते हैं। फिर आता है डंप S2 सेमिनुलर वॉल्स बंद होने से एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। ये सेमिनुलर जो वॉल्स है ये बंद हो जाते हैं और ये खत्म हो जाते हैं किसमें? वेंट्रिकुलर सिस्टोल में भी। फिर है हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस ड्यू टू क्लोजिंग ऑफ वॉल्स। जो वॉल्स है ये बंद हो जाते हैं, उसकी वजह से हार्ट साउंड जो है वो क्या हो जाते हैं? प्रोड्यूस हो जाते हैं। देखते हैं कि अपन ब्लड सर्कुलेशन होता क्या है। तो हार्ट से ब्लड का पूरे बॉडी और लंग्स तक जाना और फिर वापस हार्ट में आना। जो अपना हार्ट है यहाँ से ब्लड का कहाँ जाना? पूरी बॉडी में जाना और लंग्स तक जाना, फिर वापस हार्ट में आना। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? ब्लड सर्कुलेशन कहते हैं। अब देखते हैं कि टाइप ऑफ ब्लड सर्कुलेशन की टाइप कितने होते हैं ब्लड सर्कुलेशन के। तो एक दो टाइप होते हैं, पुल्मोनरी और सिस्टमेटिक सर्कुलेशन। पुल्मोनरी में क्या होता है कि पुल्मोनरी सर्कुलेशन कैरीज ब्लड बिटवीन हार्ट एंड लंग्स। ये जो है ब्लड को क्या करते हैं? कैरीज करते हैं किसके बीच में से? हार्ट एंड लंग्स के बीच में से। फिर है फिर देखो हार्ट से डीऑक्सीजनेट ब्लड लंग्स में आता है। जो हार्ट है यहाँ से कौन सा ब्लड लंग्स में आता है? डीऑक्सीजनेट। ठीक है। फिर है लंग्स में ब्लड ऑक्सीजनेट होता है। जो लंग्स में ब्लड कौन सा होता है? ऑक्सीजनेट। फिर ब्लड हार्ट में वापस आता है और ब्लड वापस क्या करता है? हार्ट में आ जाता है। तो देखो फ्लो कहाँ से होता है? राइट वेंट्रिकल से पुल्मोनरी आर्टरी, फिर लंग्स में, फिर पुल्मोनरी वेन्स में, फिर लेफ्ट आर्टरी में। अब सेकेंड पार्ट देखते हैं इसका पर सिस्टमेटिक सर्कुलेशंस। इसमें देखते हैं सिस्टमेटिक सर्कुलेशंस सप्लाई ऑक्सीजनेट ब्लड टू द बॉडी। ये सप्लाई करता है किसको? ऑक्सीजनेट ब्लड को किसमें? बॉडी में। फिर है हार्ट से ऑक्सीजनेट ब्लड पूरे बॉडी में जाता है। जो हार्ट है इसमें कौन सा? ऑक्सीजनेट ब्लड जो है वो किसे? पूरी बॉडी में जाता है। फिर सेल को ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं और जो अपनी सेल है उसको क्या मिलते हैं? ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स। और ऑक्सीजनेट डीऑक्सीजनेट ब्लड वापस हार्ट में आता है और जो डीऑक्सीजनेट ब्लड है वो वापस किस में आता है? हार्ट में आता है। फिर फ्लो होता है देखो लेफ्ट वेंट्रिकल्स, फिर आरोटा, फिर बॉडी टिश्यू, फिर वेना कावा, फिर राइट आर्ट्रियम। फिर है व्हाई ब्लड सर्कुलेशन इज इम्पोर्टेंट। जो ब्लड सर्कुलेशन है ये इम्पोर्टेंट क्यों है? तो ऑक्सीजन सप्लाई करने के लिए, जो ऑक्सीजन है इसको सप्लाई करने के लिए, सेकंड न्यूट्रिएंट सप्लाई के लिए, वेस्ट रिमूव के लिए, बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए। थैंक यू सो मच। आज अपना टॉपिक यही खत्म होता है। नेक्स्ट टॉपिक अपन पार्ट नंबर 7 में देखेंगे। तब तक के लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।